छोटी सी गाय बॉर्डर पर एक केले के पेड़ को लगाती है, फिर उसी केले के पेड़ पर पानी को डालती है। अब केले का पेड़ बड़ा होने लगता है और उसमें बहुत सारे केले आने लगते हैं। फिर एक दिन छोटी गाय अपने केले के पेड़ की रखवाली कर रही होती है। तभी अचानक से कुछ आतंकवादी वहां टैंक लेकर आ जाते हैं और केले के पेड़ पर गोला दाग देते हैं, जिससे केले का पेड़ टूट जाता है और छोटी सी गाय शहीद हो जाती है। तभी एक आर्मी का जवान को पता चलता और वह तुरंत आतंकवादियों के टैंक पर गोलियों की बरसात कर देता है और सभी आतंकवादियों को मार गिराता है। लेकिन आर्मी का जवान फिर भी रोने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक